हाय एवरीवन। सो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ व्हाट आई एट। तो मैंने ब्रेकफास्ट में खाया। सो रोटी सब्जी अंडे थे, मैंगो भी थी, टी भी थी, तो थोड़े बहुत मैंने सब कुछ खाया। और यहाँ पे स्माइल पास करते रहते मैंने अपनी ब्रेकफास्ट फिनिश की। उसके बाद लंच की टाइम रहा। लंच में मैंने खाया चावल सब्जी और आलू की भुजिया, कुछ ऐसी थी। और मुझे यहाँ पे जो मेकअप पे आप देख रहे हो, क्योंकि मैं रील्स बना रही थी और मुझे बहुत ज़ोरों की भूख लगी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं पहले पेट पूजा करूँ, फिर रिमूव करूँगी मेकअप। फिर उसके बाद मैंने पहले खाना खाया, देन फिर मैंने शाम के समय ये पकौड़े खाया था। पकौड़े के बाद हमने डिनर किया था फ्रूट्स की। इसलिए अब अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक सब्सक्राइब, और अभी के लिए बाय।